गुड आफ्टरनून। सो आज एक नई टाइप का क्वेश्चन करते हैं। ओके, दिस क्वेश्चन अपीयर्ड इन कैट 2022 very surprisingly. In fact, nobody was expecting this kind of question, so it took a lot of people by surprise. So before we look at this question and how to approach, एक छोटा सा मैं आपको बैकग्राउंड थोड़ा बताता हूँ. Maybe many of you are aware of it. Still, it's better to keep that in perspective. सो अगर आप देखेंगे कि कैट 20 लेट्स से 17 टू 2019, दिस वाज अ प्री पैंडेमिक पीरियड, जब कैट 3 घंटे का पूरा पेपर होता था. वीएआरसी वाज 1 आवर एंड द टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस इन वीएआरसी वर 34. तो उसमें आरसी 24 होते थे, वीए के 10 क्वेश्चन होते थे. 10 क्वेश्चन का स्प्लिट ये होता था, पैरा जंबल 4 होते थे, पैरा समरी 3 और ऑड वन आउट 3. तो दिस वाज द स्प्लिट फ्रॉम 17 टू 19. नाउ 2020 में जैसा आपको पता है कि पैंडेमिक कोविड आ गया, तो उन्होंने इस टाइम तक 2 स्लॉट होते थे. देयर वर 2 स्लॉट्स हियर. नाउ फ्रॉम हियर दे स्टार्टेड विद 3 स्लॉट्स ऑफ 2 आवर्स ईच. ओके, 2 आवर्स ईच. तो यहाँ पे ये 3 घंटे गए होते थे, 2 स्लॉट्स ऑफ 3 आवर्स ईच. तो इस तरह से चेंज कर दिया उन्होंने और टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस कम कर दिए. और अगर हम 2020 को देखेंगे तो उसमें बीए के उन्होंने 26 क्वेश्चन दिए थे, जिसमें आरसी वी आरसी के, तो वी सो आरसी वर 18 एंड पीए वर 8. ओके, और 8 का जो स्प्लिट था उसमें पैरा जंबल, पैरा समरी और पैरा ऑड वन आउट. सॉरी, 3 नहीं, 3 3 और 2. तो दिस वाज अ स्प्लिट. 2021 में अब 3 स्लॉट ही थे, 3 स्लॉट्स ऑफ 2 आवर्स ईच. So this was the same. However, there was a slight difference in the number of questions for RC, which were 16, and BA were still 8. So 3 पैरा जंबल, 3 पैरा समरी और ऑड वन आउट 2. And then 2022 में now everybody was expecting a same pattern. Okay, whether it was the mock, okay, any किसी भी इंस्टीट्यूट के आप मॉक उठा के देख लीजिए, तो वो इसी तरह से अपने मॉक्स बना रहे थे. और देयर वाज नो रीजन टू बिलीव और थिंक कि ये पैटर्न चेंज होगा. एंड इवन जो कैट का ऑफिशियल मॉक आता है एक एग्जाम के थोड़ा 2-3 हफ्ते पहले, उसमें भी सेम पैटर्न दिया गया था. So now when people appeared for slot 1 of CAT 2022, they were pretty surprised to find कि चलो आरसी तो 16 थे और वीए भी टोटल 8 थे, लेकिन ये वीए का कॉम्पोजिशन बदल गया. पैरा जंबल 3 थे, पैरा समरी भी 3 थे, तो ये दोनों सेम रहे, लेकिन ये एक नए टाइप क्वेश्चन आ गया. ओके, दिस वाज अ न्यू टाइप क्वेश्चन. तो ऑड वन आउट जो पिछले कई सालों से चला आ रहा था वो बंद कर दिया और ये पैरा कंप्लीशन. Now this was a big surprise and a lot of people kind of, जब आप कुछ एक तरीके से तैयार करते हो सारी मॉक्स, तो एकदम से अगर कुछ चेंज आया तो थोड़ा सा आपका इक्विलिब्रियम डिस्टर्ब हो सकता है. ओके, एंड सो मेनी पीपल मे बी नॉट एबल टू परफॉर्म एज वेल एज दे वुड हैव लाइक. तो अब ये क्वेश्चन क्या है और इस तरह से क्या हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि यही पैटर्न आगे चलेगा, ये नहीं कह सकते. नोबडी कैन से. ओके, एज नोबडी वाज एबल टू प्रिडिक्ट कि ये आएगा, वैसे हम ये नहीं कह सकते कि अब अगले साल ये चालू रहेगा नहीं रहेगा. ओके, इन ऑल लाइवलीहुड हो सकता है रहे, लेकिन वी हैव टू बी प्रिपेयर्ड कि फिर कोई अगर सरप्राइज ना आ जाए. तो अब इसको हैंडल कैसे करें, हाउ डू वी हैंडल? तो हैंडल ऐसे करना है, हमें अपने बेसिक्स स्ट्रॉन्ग करना है. सी अल्टीमेटली आरसी हो या बीए हो, अगर आप कुछ भी देखेंगे तो हमारे बेसिक्स अगर स्ट्रॉन्ग है तो हम किसी भी तरह का क्वेश्चन हैंडल कर सकते हैं. ओके, बिकॉज पैरा की जो एक पैरा का जो पैरा फॉर्मेशन का जो एक बेसिक फिलोसफी है, एक बेसिक उसकी मेथोडोलॉजी है, वो सेम है. तो वो चाहे पैरा जंबल हो कि ऑड वन आउट हो या पैरा कंप्लीशन हो, the basics remain the same. So you have got to understand how the paras are composed, how the sentences are linked with each other. Okay, वो links आपको पहचानने हैं, वो आपको clue देते हैं कि कौन सा sentence किसके पहले आएगा किसके बाद में आएगा. Okay, so this is how we should go about it. So let's take a look at this question that appeared in CAT 2022 slot 2. तो इसमें जो डायरेक्शन है देखिए, there is a sentence that is missing in the paragraph below. Look at the paragraph, decide in which band, option 1 2 3 4, the following sentence would best fit. तो ये सेंटेंस कहाँ पे फिट हो? ओके, ये एक सेंटेंस है, दिस वाज अ पार्ट ऑफ दिस पर्टिकुलर पैराग्राफ. तो इन्होंने उसको हटा के और अलग रख दिया. अब आपको बताना है कि ये 1 पे आएगा, 2 पे आएगा, 3 पे कि 4. So let's look at this sentence and try to understand if there is any clue in this. This was years in the making, but fast tracked during the pandemic when people started being more mindful about their food, he explained. इस सेंटेंस से मुझे 2 क्लू मिलते हैं. एक क्लू तो ये मिलता है कि दिस कैन नॉट बी द ओपनिंग स्टेटमेंट. सो इन एनी केस ओपनिंग स्टेटमेंट तो यहाँ पे कुछ और ही दिया हुआ है, बट अगर सपोज करो वो 1 यहाँ पे होता
ओके, सपोज आपका क्वेश्चन में ये जो ब्लैंक वन इसने यहाँ लिखा हुआ है वो यहाँ पे लिखा होता, तो आप सेफली कह सकते थे कि वो यहाँ पे नहीं आएगा, बिकॉज दिस सेंटेंस नीड सम प्रीसीडेंट, दिस कैन नॉट बी द ओपनिंग स्टेटमेंट, right? So this is one thing which this sentence conveys. Second thing it conveys is that there is a pronoun he. अब अगर आपको कोई भी पर्सनल प्रोनाउन या कोई भी प्रोनाउन एक पैराग्राफ में दिखता है, वो बहुत वाइटल क्लू होता है, बिकॉज इट हैज टू रेफर टू सम एंटीसीडेंट नाउन। तो ऑब्वियसली अब एक एंटीसीडेंट नाउन कहीं पे पहले मेंशन है, उसके बाद ही प्रोनाउन आएगा। ओके, मोर और लेस 99.99% केसेस में यही होता है कि पहले एक एंटीसीडेंट नाउन होता है, फिर उसके बाद में प्रोनाउन आता है। तो हमें ये देखना है कि कौन से सेंटेंस में नाउन है, क्योंकि अब जो ये सेंटेंस है फिर वो उसके बाद ही आएगा, उसके पहले नहीं आ सकता। तो लेट्स रीड थ्रू। For millennia, ghee has been a venerated staple of subcontinental diet, but it fell out of favor a few decades ago when saturated fats were largely considered to be unhealthy. तो ये कह रहा है कि हजारों सालों से घी जो है वो हमारी सब कॉन्टिनेंटल की डाइट का एक बहुत इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट था। वेनरेटेड मीन्स हाईली रिगार्डेड। ओके, उसको काफी इट हैड अ गुड प्लेस इन डाइट, बट इट फेल आउट ऑफ फेवर अ फ्यू डेकेड्स अगो। लेकिन उसको यूज करना लोगों ने कम कर दिया क्योंकि सैचुरेटेड फैट्स वर लार्जली कंसिडर्ड टू बी अनहेल्दी। तो इसके बाद तो ये आ ही नहीं सकता, क्योंकि इसमें ही किसके लिए है वो नहीं पता, तो वन कैन बी वेरी इजीली रूल्ड आउट। But more recently, as the thinking around saturated fats is shifting globally, Indians are finding their own way back into this ingredient that is so integral to their cuisine. Again, there is no singular noun, okay, personal noun. कोई नाउन नहीं है यहाँ पे, okay, whether it is common or proper, any kind of noun जो कि ही बता सके, इसलिए सेकंड भी एलिमिनेट हो। तो अब ये कह रहा है कि अब रिसेंटली वापस से लोगों की सैचुरेटेड फैट्स के लिए थिंकिंग हो रही है शिफ्ट, देयरफॉर लोगों ने इसको वापस यूज करना शुरू कर दिया। Now, next sentence says for Karmakar. Okay, now we have a person. So he can very well refer to Karmakar. A renewed interest in ghee is emblematic of a return to basics movement in India. तो कर्माकर जी कहते हैं कि घी के अंदर जो लोगों का रिन्यूड इंटरेस्ट है, ये एक रिटर्न टू बेसिक्स मूवमेंट है। ओके, उसके उसका ये एम्ब्लेमेटिक मींस इट सिंबलाइजेस दैट। तो यहाँ पे ये आ सकता है। ओके, बिकॉज दिस वाज इयर्स इन मेकिंग, बट फास्ट ट्रैक ड्यूरिंग द पैंडेमिक व्हेन पीपल स्टार्टेड बीइंग मोर माइंडफुल अबाउट देयर फूड। सो दिस रिटर्न टू बेसिक्स मूवमेंट जो है ये पैंडेमिक में फास्ट ट्रैक हो गया, तो यहाँ आ सकता है। Okay, let's look at next sentence. This movement is also part of an overall trend towards slow food. In keeping with the movement's philosophy, ghee can be produced locally, even at home, and has inextricable cultural ties. तो ये मूवमेंट जो है, ये मूवमेंट जो है हमारा एक स्लो ट्रेंड, स्लो फूड की तरफ जो ट्रेंड चल रहा है उसके लिए भी है, और घी को हम लोकली प्रोड्यूस कर सकते हैं, और इनएक्सट्रिकेबल कल्चरल टाइज। एंड देन देयर इज दिस ब्लैंक। तो अब आप देखो कि कर्माकर का नाम यहाँ पे लिया गया, उसके बाद में थर्ड सेंटेंस है जहाँ पे ही बताया गया, अगर यहाँ पे हम लगाते हैं तो क्या हम इसको फोर्थ पे लगा सकते हैं? तो इसका आंसर नहीं लगा सकते। वी कैनॉट पुट दिस सेंटेंस इन द फोर्थ स्लॉट, बिकॉज ये जो सेंटेंस है कर्माकर के सेंटेंस के बाद वाला, इसमें कोई भी कर्माकर को रेफर करता हुआ ना तो कोई प्रोनाउन है और ना ही कोई नाउन। तो अब एक चीज हमें समझने की होती है कि सपोज करो आई हैव गिवन थ्री सेंटेंसेस। In the first sentence, I've got a name of a person. Okay, I've got a person or a noun, common noun, proper noun, I suppose. Okay, we've got a name of a person. In the second sentence, if I don't talk about that, okay, I talk about something else. There is no reference to this guy here. Then in third sentence, I cannot refer to him as he. This is not good English. अगर हम सेकंड वाले में सेंटेंस में भी ही बोलते हैं इसको, या अगर मकर बोलते हैं, देन आई यूज ही, दिस इज फाइन। ओके, बट अगर सेकंड में कुछ भी बात नहीं हुई कर्माकर की, या ही, या उसको रेफर नहीं किया गया, तो थर्ड वाले में हम ही, दिस ही कैन नॉट रेफर टू दिस कर्माकर। ओके, दैट्स नॉट गुड इंग्लिश। देयरफॉर दिस पर्टिकुलर सेंटेंस कैन नॉट कम एट फोर, बिकॉज ये जो सेंटेंस है, दिस मूवमेंट इज ऑल्सो पार्ट ऑफ, इसके अंदर कहीं पे भी कर्माकर का रेफरेंस नहीं है, इसलिए इसलिए हम फोर को हटा देंगे और थ्री को मार्क कर देंगे। ओके, so that's how we deal with this question. Turned out to be fairly simple. That's it. I hope you understand. Thank you.